अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं आसम। उम्मीद करता हूं आप सभी को खैरियत से होंगे और आप लोगों के बर्ड्स भी बिल्कुल खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं अपनी मुर्गियों को प्याज, टमाटर और लहसुन का सलाद बना के खिलाने वाला हूं। ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। प्याज और लहसुन जो है मुर्गियों को बीमार होने से बचाएगा। हर किस्म की बीमारी से ये बचाता है, काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। बुखार वगैरह हो गया, काफ़ी बीमारियों से। तो इसका मैं बनाने लगा हूँ सलाद बना के। उसके बाद ये देखें, प्याज को बारीक कट कर दिया मैंने, जो आराम से खा लें, इनको तंग ना होना पड़े। अभी मैं लहसुन और टमाटर को काटता हूँ। ये देखें, सारी चीज़ें कट कर गई हैं। बीच में से मैंने वीडियो स्किप की है, बहुत लंबी वीडियो हो जाती है। सारी चीज़ों को बारीक कट कर लिया। अभी मैं आ गया हूँ छत के ऊपर। सबसे पहले मैं डालूँगा बाजरा। यहाँ पे थोड़ा सा बाजरा डालने के बाद फिर मैं इनको निकालूंगा। थोड़ा सा बाजरा खा लें, उसके बाद इनको मैं ये सलाद डालूंगा। ये फ्रेंड्स ब्रीड के लिए माशाल्लाह से रेडी हो रही है मादी। बाजरा थोड़ा सा खा लें, फिर इनको मैं सलाद डालूंगा। मुर्गा मेरी तरफ आ रहा है, ये काटता भी है। इसके लिए मैं अपना डंडा उठा लेता हूँ। ये पड़ा है मेरा डंडा। अब ये मेरे पास आएगा तो मैं इसको डंडे से पीछे करूँगा, नहीं तो ये मेरे पाँव पे मारेगा। ये देखे मेरी तरफ आ रहा है। मुर्गी मैंने बाजरा डाली है, वो बाजरा खा रही है, लेकिन ये बाजरा नहीं खा रहा। अभी इनको मैं डालता हूँ सलाद मिक्स करके। देखिए शौक़ से खाएंगे। ये देखिए माशाल्लाह खाना शुरू हो गया। अब दूसरी मुर्गियों को बुला रहा है, वो दूसरे केज में जो छोटी हैं। अभी ये सारी ख़त्म कर जाएंगी। ये इनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है, इनको बीमार होने से बचाएगी। आगे ऐसे भी मौसम चेंज होने वाला है। बदलते मौसम में तरह तरह की बीमारी आ जाती हैं बर्ड्स में, मुर्गियों में। सबसे बड़ी बीमारी जो आती है वो रानीखेत की होती है। वो अगर आ जाए तो फिर वो बड़ी मुश्किल से जाती है। बाज़ जगहों पे तो ऐसे होता है, वो सारे सेटअप की सफाई करके जाती है, सब वहाँ पे ख़त्म हो जाता है। इसलिए उससे बचने के लिए भी अपने परिंदों को, मुर्गियों को थोड़ी खुराक अच्छी दें और बीमारियों से बचने के लिए मेडिसिन वगैरह दें, ताकि अगर ऐसी कोई बीमारी आपके सेटअप में आती भी है तो आपके बर्ड्स, मुर्गियाँ मज़बूत हों, अंदर से जिस्मानत से मज़बूत हों, तो उनको लगे ही ना, वो चली जाए। अगर आपकी मुर्गियाँ, परिंदे जो भी आपने रखे हुए कमज़ोर होंगे जिस्म से, खुराक अच्छी नहीं मिल रही होगी, मेडिसिन वगैरह आप नहीं दे रहे होंगे, तो बीमारी फ़ौरन से उन पे अटैक करेगी। और एक पे अटैक करेगी, फिर उसके साथ साथ दूसरों को भी लगती रहेगी और सारे सेटअप का सफाया हो जाता है। इसलिए अच्छी खुराक दें उनको। कोशिश करें साथ साथ पैनाडोल, वेब्रावैक्सिन, ऐसी मेडिसिन वगैरह भी साथ साथ दें, ताकि उन्हें कोई बीमारी ना आ सके, जानवर फिट रहें। इनको मैंने बंद कर दिया, इन्होंने खा लिया। अभी मैं निकालूंगा दूसरे छोटों को, उनको भी खिलाता हूँ सलाद। उनके लिए मैंने बाजरा और डाल दिया। पहले बाजरा डालूंगा, उसके बाद ही उनको निकालूंगा। फिर ऐसे मेरे हाथों में उछल उछल के चूजे मारेंगे। मुर्गा शरारतें कर रहा है, तो छोटे आपस में लड़ाई कर रहे हैं, तो यहाँ वहाँ छलांगे लगा रहा है। ये देखिए, अभी इनको निकाल रहा हूँ मैं बाहर। सभी माशाल्लाह बहुत शौक से खा रहे हैं। ये भी सभी खा रहे हैं। अभी
2 मिनट में ये सब ख़त्म हो जाएगा। भी ये खा लेंगे सारा ही, काफ़ी शौक से खा रहे हैं। डर भी रहे हैं क्योंकि मैं इनको फ़र्स्ट टाइम खिला रहा हूँ। ये ऐसे डरते डरते इन्होंने सारा ख़त्म कर देना इंशाल्लाह। साथ बाजरा खा रहे हैं, साथ वो खा रहे हैं। ये देखें अभी काफ़ी कम रह गया, सब खा गए हैं ये। माशाल्लाह सारा देखें ख़त्म हो गया फ्रेंड्स। अभी ये बाजरा खा रहे हैं। जो मैंने सलाद बनाई थी वो बिल्कुल भी नहीं बची, सब खा गए हैं। अभी इनको मैं बाजरा डाला है, मैंने कहा बाजरा भी अच्छे से खा लेंगे, फिर उसके बाद इनको भी बंद कर दूंगा। फ्रेंड्स अगर मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अपना और अपने बर्ड्स का बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।